आराम से। राइट में मत जाना गलती से भी, वो लेफ्ट में, सॉरी। इजी। गुड मॉर्निंग एवरीवन। आज है डे 4th, पता नहीं कौन सा दिन है। इतना जो है गाड़ी चला ली है, सब कर लिया तो भूल गए। पर हाँ, आज तारीख है 15, तो आप जोड़ लो उसके हिसाब से। हम लोग 10 तारीख को निकले थे, 2 दिन हॉल्ट भी लिया बीच में। और यार अभी हम लोग हैं सोनमर्ग में। और वो जो टेंट मैंने कल रात में आपको दिखाए थे, पिछले वीडियो में आपने देखा होगा। टेंट तो अच्छे हैं, बाहर का जो व्यू मैंने कहा था ना मैन, क्या व्यू है। तो बाहर का जो व्यू है यार, बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत है। तैयार हो? 3, 2, 1। ओ माय गॉड। ये मेरे पीछे आप देख रहे हो, ये सारे टेंट्स है। पूरा पूरा मतलब फुल इंतज़ाम है। हमारे साथ जो भाई लोग हैं वो पूरे कवर होकर के टहल रहे, देख रहे हो। ऊपर कैप से लेके नीचे चप्पल, जूते, मोजे सब। और अपन स्वैग है भाई का। अभी ठंड नहीं लग रही है। और सामने में यहाँ पे कुछ पहाड़ियाँ ऐसी हैं जिसपे बर्फ़ है। मैं जूम करके कोशिश करता हूँ कि आपको दिख जाए। ये वाले अभी तो बादल आ रखे हैं। भाई जी बता रहे कि इधर इनको बर्फ़ वाले पहाड़ दिखे थे, यही वाले हैं। और बारिश हो रही है हल्की हल्की। इतनी ठंड में जो सबसे ज़्यादा ज़रूरी चीज़ है वो चाय, वो भी ऐसे व्यू के साथ मज़ा आ जाता है। सो फाइनली सोनमर्ग में बारिश कम हो गई है, बंद तो नहीं हुई। और अभी हम लोग निकल रहे हैं कारगिल के लिए। सारा सामान ऑलरेडी पैक हो चुका है। मैंने लेंसेज लगा लिए ताकि चश्मा फॉग अप ना हो। एंड देन अब जा रहे हैं कारगिल की तरफ, ये व्यू छोड़ करके। यार बहुत ही ज़्यादा प्यारा व्यू है। और शूटिंग चल रही है इधर। अभी ये लोग सारे शूट कर रहे हैं, इनके टेक के बीच में नहीं आते। सो फाइनली एग्जिटिंग सोनमर्ग। ये ऊपर का एरिया है जहाँ पे गाड़ियाँ पार्क है। ये नीचे पूरे सब टेंट है। वो वहाँ पे हमें बर्फ़ दिखाई दे रही है। और नदी है ये बगल बगल। चाय पीने के लिए एरिया है। पानी बहुत गहरा है, आराम से, आराम से। राइट में मत जाना गलती से भी, वो लेफ्ट में, सॉरी। इजी, इजी, इजी। तो अभी हम लोग जोजिला के लिए चल रहे हैं और ये रास्ता हमें वैसा मिल रहा है। भाई रोड तो है ही नहीं। मेरी गाड़ी थोड़ा सा दिक्कत दे रही है, पता नहीं क्या, क्लच की साइड से आवाज़ आ रही है, टक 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 टक। मे भी इसकी क्लच प्लेट है, कुछ दिक्कत दे रही है। 17,000। अरे रुकना भाई, रुकना भाई, तेरे को जगह चाहिए, किधर से दे दूं मैं जगह? मेरे को भी तो गाड़ी चढ़ाने का है। अरे यार, इसकी ऐसी की तैसी।
जा। फर्जी हॉर्न बजा रहा है चढ़ाई पे भी। तो भी मैं आगे जा रहा हूँ, रुकिए। यहाँ पे चढ़ाइयाँ जो है ये बड़ी स्टीप भाई। स्टीप सी है। मेरे पास में अच्छा खासा लगेज भी है। आराम से इजी। आगे को वेट डालो, आगे को वेट डालो। तो पीछे से गाड़ी बहुत ज़्यादा स्लिप कर रही है, तो इसको कैसे क्रॉस करें कुछ समझ में नहीं आ रहा। और बस यही उम्मीद कर रहे हैं कि रज्जो हमें सही सलामत पहुंचा देगी। इजी इजी भाई, बहुत फिसल लिया आगे। अगला टायर फिसलना है। ज़ोज़िला टफ है यार, लिटरली टफ है। ज़ोज़िला करके दिखाएंगे, लेकिन ऐसे नहीं। जो भी हो ज़ोज़िला करके दिखाएंगे। ऊपर पूरी बर्फ ही बर्फ है, नीचे खाई है, यहाँ स्लश है, चढ़ाई है, ठंड है, और बाकी हम सब है। भाई अरे आराम से गैप मेंटेन कर ले। जा जा। इजी स्टीप है। ठंड बढ़ गई है यार, ग्लव्स में ठंड लग रही है। हाँ साइड से आना, लेफ्ट से स्लश है। अरे गिरा। कोई नहीं गिरा, चला। पेट्रोल पड़ा है, यहाँ गाड़ी गिरी है, पेट्रोल पड़ा है। इजी चल कुछ नहीं चल। इजी बढ़िया हट रही है यहाँ पे, बहुत फिसल रही है गाड़ी। इजी ओह शिट, पानी भरा है। इजी ओ भाई बहुत ठंड है, इतना पहनने के बाद भी पूरी खड़ी चढ़ाई है। पत्थर बेटा मजे ना लो, ध्यान रखो, बहुत पत्थर है। पानी पे चलना है, पानी पे। हो गया भाई, हो रही है थोड़ी। हो गया, आराम से। पानी पे हम लोग इसलिए चला रहे क्योंकि पानी पे क्या होता है, जो ये भी स्लश है ये टायरों में टिकता नहीं है, ये निकल जाता है। वो सामने पूरी बर्फ है, हर तरफ बर्फ ही बर्फ है। बाप रे बाप, एल्टीट्यूड बढ़ रहा है बहुत तेजी से। मजा आ रहा है कान बंद हो गए। आखिरकार ज़ोज़िला चढ़ा रहे, वो भी इतने टफ में भाई। कर हर मैदान फतेह दोस्त, हर मैदान फतेह करेंगे साथ में। चलो इजी। तो अभी हम लोग जहाँ खड़े हैं ठंड बहुत है, और व्यू समझो यार, हर तरफ बर्फ। वहाँ बर्फ भी है, और उसके ऊपर तो सब भूल भी नहीं पा रहा हूँ यार। वहाँ से बर्फ पिघल करके पानी आ रहा है, वो जा करके ये पूरा ग्रुप बना दिया था पानी आ रहा है। ग्रुप नो फाइटिंग कर रहे। तो ये चल रही है यहाँ पे स्नो फाइट। हाँ, मेरा कैमरा कुछ गड़बड़ कर रहा है भाई। नहीं मैं तुम्हारी टीम में हूँ। तुम्हारी मेरी टीम में कौन है? ओके यार अभी है 0 पॉइंट पे, बारिश हो रही है। पीछे का व्यू देखो, 1 मिनट। ये मेरी गाड़ी खड़ी है, और व्लॉग करने के लिए मैं कैमरा तक नहीं निकाल पा रहा हूँ क्योंकि बारिश इतना ज़्यादा तेज़ है। सामान निकालूंगा वो फिर वापस से पैक करने में बड़ी दिक्कत हो जाएगी। फ़ोन मेरी जेब में है, और अभी हम लोगों ने जो बर्फ़ से एक दूसरे को मारा वो तो आपने देखा ही होगा। मेरा कैमरा कुछ दिक्कत दे रहा है, पता नहीं क्यों। तो मैं इससे फुटेज लूँगा अगर ये दे देगा। वैसे तो ये बहुत फुटेज लेता है। तो ये पहली बर्फ है जो हम लोगों ने हाथ लगाई अभी, बिना ग्लव के तो हाथ नहीं लगाया इसको। 0 पॉइंट यहाँ पे 0। वो मैन, क्या है ये जगह। अरे जो तो भी ऐसे ही एक
रेस्टोरेंट टाइप है या तंबू कह लो जो रास्ते में पड़ते हैं, वहाँ रुके, चाय कावा मैगी सब कुछ। वीडियो रिकॉर्डिंग। ओ ये देखो पीछे फाइनली मेरे फोन का वीडियो रिकॉर्डिंग काम करने लगा। यहाँ पे कुछ लोग ट्रैकिंग कर रहे हैं ऐसी बारिश में। ओ बहुत ठंडा है, हाथ जम रहे हैं। चलो भाई मैगी जल्दी मंगाओ, गरम गरम चाय पियो, कावा जरा अपना पिलाइयो। कावा पियो। नमकीन नहीं है ना? कावा गरम है, टेस्टी। कावा चाय बना दियो क्या? नहीं चाय बना दियो। चाय बना? नहीं काम करो। कावा टेस्ट अच्छा है, कावा दे दो। टेस्ट अच्छा है, कावा का टेस्ट अच्छा है, हर्बल टाइप। बढ़िया है। पीना नहीं। ग्रीन टी टाइप कह सकते हैं कि हाँ ग्रीन टी टाइप जैसा होता है वैसा ही थोड़ा सा टेस्ट है, ऐसा दिखता है। सो 0 पॉइंट से आगे बढ़ने के बाद में मेरे कैमरे का ऑडियो पता नहीं क्यों कैच नहीं हुआ, कुछ माइक का प्रॉब्लम था। और ये हम इस टाइम कारगिल में एंट्री कर रहे हैं। ये कारगिल बॉर्डर का जो गेट होता है वो है, और यहाँ पे चेक पोस्ट है, तो आपको रुकना पड़ता है, अपना नाम नंबर और थोड़ी बहुत डिटेल वहाँ नोट करानी पड़ती है, जो कि एक फॉर्मेलिटी सबके लिए है। उसके बाद में आप आते हैं कुछ ऐसे खूबसूरत से रास्तों पे जो बहुत ही बढ़िया बने हुए हैं। आपके दोनों तरफ पहाड़, बहुत खूबसूरत से प्लेन्स, सब कुछ दिखेगा। आपके बगल बगल नदी भी चलेगी, पहाड़ भी चलेंगे, सब कुछ आपको देखने को मिलेगा। इतना नीला आसमान हम लोगों को जनरली अपने शहरों में देखने को नहीं मिलता है। और ये टूटे हुए रास्ते भी ना बहुत अच्छे लगते हैं वहाँ पे। मेरे लेफ्ट साइड में इस टाइम आप जो ये वॉल देख रहे हैं, ये बेसिकली बनाई गई थी ताकि पाकिस्तान से कोई इस रोड पे या फिर इस जगह पे नज़र ना रख पाए, या जो भी इस रोड पे मूवमेंट हो रहे हो कोई देख ना पाए। बस मेन मोटिव यही था, तो काफ़ी अच्छी चीज़ है। ये है कारगिल वॉर मेमोरियल। बाहर से बहुत अच्छा लग रहा है। इसके अंदर में शूटिंग मना है, इसलिए मैंने कुछ भी शूट नहीं किया। बट हाँ, मैंने अपना इंडियन फ्लैग शूट किया, जो कि मैं इस वीडियो के एंड में डालूँगा, तो आप ज़रूर देखिएगा। और एक दिक्कत यहाँ पे ये है कि आपको पार्किंग का कोई भी फैसिलिटी नहीं मिलता। तो अगर आप बाइक से आ रहे हो तो आपको बाइक यहाँ ऐसे बाहर छोड़ना पड़ेगा सामान के साथ में। सो वापस जाने के टाइम तक 6:30 ऑलरेडी बज चुका था, शाम हो चुकी थी, हल्का पानी बरस रहा था, इसलिए मैंने ज़्यादा कुछ शूट नहीं किया। तो डायरेक्टली चलते हैं होटल के रूम में। तो अभी हम लोग कारगिल में आ गए, होटल ले लिया, टाइम हो रहा है 10:30। खाना वगैरह भी हमने खा लिया, और अभी होटल का नाम है सिंगूर गेस्ट हाउस करके कुछ। काफ़ी सस्ते में रूम मिला है, लगभग 500 रुपये एक रूम का। 500 रुपये एक रूम का ना? हाँ, 500 रुपये एक रूम का है, तो हमने 2 रूम लिए। 1000 रुपये में आराम से नाइट स्टे हो रहा है यार, 5 बंदों का, तो क्या दिक्कत है। रूम बहुत छोटा सा है, बेसिक चीज़ें हैं, और हमेशा की तरह सामान फैला हुआ, एक बेड, उधर वॉशरूम, अंदर आने के लिए दरवाज़ा, बाहर जाने के लिए खिड़कियाँ, कूदने के लिए भी यूज़ कर सकते हैं इनको। तो अभी बस सब कुछ चार्ज करते हैं, और कल हम लोग ले के लिए निकल रहे हैं। कितने बजे? 7 नहीं 6 बजे निकल जाएंगे। तो कल 6 बजे ले के लिए निकलने का प्लान कर रहे हैं। देखते हैं कितने बजे शुरू करते हैं यार, नींद आ रही है। तो चलो जाते हैं, बाय बाय। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर देना, शेयर कर लेना, कमेंट कर लेना, और सब्सक्राइब करना मत भूलना, ताकि आगे के मतलब जो नेक्स्ट वीडियो होगा वो ले का होगा, ले में हम लोगों ने क्या क्या किया, कैसे पहुँचे, क्या हुआ, एसेट्रा एसेट्रा। चलो जाओ, बाय बाय।